जल्दी से उसके 10,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करवा दो। और ये देखें लबट और रिंगना की यहाँ पे लड़ाई हो चुकी है बड़ी ख़तरनाक किस्म की। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर हमने इनको बॉक्स लगा दिया है और देखें माशाल्लाह कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। अभी मैंने ना इसको यहाँ पर बिठा दिया क्योंकि उसके नाखून जो थे ना वो मुझे बहुत ज़्यादा चुभ रहे थे। बाकी ये देखें इसका साइज़ कितना ज़्यादा बड़ा है हमारे ये वाले तोतों की निस्बत। इस सीज़न जो इसने कुरीज किया है ना इसकी टेल बहुत ज़्यादा लंबी। यहाँ पर ना इसका बुरा हाल ही हो चुका है और ये देखें कैसे मैंने इसको पकड़ा हुआ है, ज़्यादा जो है प्यारा है। और देखें कितना पास इसे कैमरा। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं यार आप सब। अभी यहाँ पर ना दोपहर का टाइम हुआ है और यहाँ पर आते साथ ही ना मैंने मुर्गे को खोल दिया है। यहाँ पर मुर्गा जो है वो हमारा थोड़ी देर पहले मैंने बंद किया था क्योंकि आप सबको मैं बताया ये अजान देता है। तो अभी इसको गिराज से ला के यहाँ पर छोड़ दिया है और यहाँ पर माशाल्लाह से जो हमारी मुर्गी है उसने भी 1-2 हफ्ते बाद दोबारा से माशाल्लाह से अंडे शुरू कर दिए हैं। यहाँ पर अभी मैं थोड़ी देर पहले जब इनका दाना पानी वगैरह करने आया था तो तब मैंने यहाँ पर अंडा देखा तो मैं साफ़ करके फ़िलहाल तो यहीं पे रख दिया। अभी इस अंडे को उठाते हैं भाई टूट ना जाए मेरे हाथों से। और यहाँ पर देखें मैंने 6 साफ़ भी कर दिए। बस अभी क्या करते हैं इस अंडे को रख देते हैं। उससे पहले यहाँ पर जो हमारा मुर्गा है ना देसी इसको भी ना यहाँ पर हम अंदर ही बंद कर देते हैं। चलो चलो अंदर चले जाओ। अभी दोस्तों मैं यहाँ पर इनका अंडा रख के आ गया हूँ और अभी इनकी यहाँ पर मैं डाइट भी तैयार कर लिया गिरी रोटी। तो अभी जो है ना इनको लगा देते हैं, इनके अपने बर्तन के अंदर ही डालने को काफ़ी ज़्यादा गंदा हुआ पड़ा है। अभी सबका यहाँ पे दाना पानी हो चुका है और आज का मौसम भी बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ पड़ा। मतलब पहले तो बहुत गर्मी हुआ करती थी लेकिन माशाल्लाह से 2-3 दिनों से मौसम काफ़ी ज़्यादा अच्छा चल रहा है। अभी दोस्तों यहाँ पर मैं रूम में आ चुका हूँ और यहाँ पर पिछली वीडियो में हमें बहुत बड़ी बैड न्यूज़ मिली थी। इनके 3 ही बच्चे निकले थे और वो जो उनमें से 2 बच्चे मर गए थे। बाकी यहाँ पर माशाल्लाह से जो तीसरा बच्चा है ये बिल्कुल सही है। इसको मैंने उस टाइम फ़ीड करवा दी थी लेकिन शाम के टाइम पे इन्होंने इसे फ़ीड करवाई हुई थी तो माशाल्लाह से ये अब फ़ीड करवाना शुरू हो चुका है। इनको अकल आ गई है थोड़ी बहुत अपने 2 बच्चे मार के। और फीमेल जो है ना मटकी के अंदर जाके बैठ रही है। तो आज हमने इसकी मटकी चेक करते हैं कि यहाँ पर हो सकता है इसने अंडा दे दिया हो क्योंकि बिल्कुल अंडों में तैयार थी लेकिन अभी तक जो है ना इसने अंडा नहीं दिया हुआ। पर आज दे देगी बहुत जल्दी है ना अंडा। बिल्कुल अंडों पे ना ये रेडी हुई पड़ी है। और यहाँ पर मेरी तरह किस किस को इनके बच्चों का इंतज़ार है आप तो कमेंट में बताइएगा। मुझे तो इनके बच्चों का बहुत ज़्यादा इंतज़ार है। हमारे पास पहली दफ़ा लव बर्ड के जो है बच्चे आएंगे तो मुझे बहुत ज़्यादा इंतज़ार है। इंशाल्लाह आपसे दुआ कीजिएगा कि इनके सही से बच्चे वगैरह निकल आएँ क्योंकि यहाँ पर मौसम भी थोड़ा बहुत चेंज हुआ। अभी दोस्तों यहाँ पर ना हमने बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम करना है। मैंने आप सबको बताया हुआ था कि जो हमारा होगुरों का पेयर है इसको हम मटकी नहीं बल्कि बॉक्स लगाएंगे। यहाँ पर माशाल्लाह से इनको लाए हुए हमें 2 हफ्ते तो हो चुके हैं, मतलब 10-15 दिन हो चुके हैं। अभी यहाँ पर अच्छे से सेट हो चुके हैं तो आज जो है ना हम इंशाल्लाह इनको बॉक्स लगा देंगे। यहाँ पर 2-3 दिनों से बॉक्स आया हुआ था लेकिन ना मेरा टाइम नहीं लगता था बॉक्स लगाने का। तो अभी ये है जी इनके लिए बॉक्स। यहाँ पर जो बॉक्स है मतलब सही है काफ़ी और माशाल्लाह देखे कितना ज़्यादा प्यारा बना हुआ है। बाकी अंदर जो है ना थोड़ा वो इसके ना पूरा वगैरह भी डालना था वो तो है नहीं। तो फिलहाल जो है ना हम लब बड़ी नेक्टिंग छोटी छोटी करके डाल देंगे। बाद में ना जब हम पूरा लेंगे तो फिर वो डाल देंगे। बाकी आज हमने इनको बॉक्स दे देना है और बॉक्स में कैसे लगाऊँ वो मैं आप सबको बता देता हूँ। वो वाली जो जगह है ना वहाँ पर मैं लगाऊंगा। अभी कैसे करके लगाऊंगा वो मैं लगा के आप सबको बताता हूँ। तो अभी बस जल्दी से ना इनको यहाँ पे बॉक्स लगा लेते हैं। तो यहाँ पर जल्दी जाके मैं इनके लिए भूरा लेके आ चुका हूँ। ये मतलब वुड शेप होता है और ये इनके बॉक्स के लिए बिल्कुल सही रहेगा। बाकी हमने यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ले लिया, आगे काम आता रहेगा। अभी जो है ना इनका बॉक्स खोलते हैं यहाँ पर और इसके अंदर ना अच्छे से हम भूरा डाल देते हैं और उसके बाद में हम इनके बॉक्स को जल्दी से लगा देते हैं। तो यहाँ पर देखें मैंने अच्छे से जो है ना इनके बॉक्स के अंदर बूरा भी डाल दिया और मतलब सही कर दिया। तो अभी यहाँ पर इसको बंद करते हैं और जल्दी से उनको लगा देते हैं। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर हमने इनको बॉक्स लगा दिया और देखें माशाल्लाह कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। ये मैंने इस वजह से यहाँ पर करके लगाया क्योंकि अगर हम मतलब सामने को लगाते हैं ना तो यहाँ पर ना ये बॉक्स फिर हमारे से जो उसका दरवाज़ा है ना ये वाला वो ना खुलता। इसकी वजह से मैंने उस साइड पे करके लगाया है और यहाँ पर इनको सही प्राइवेसी भी मिलती रहेगी। बाकी हमने ये होगरों के लिए अपने बॉक्स लगाया है। अभी यहाँ पर जो इनकी स्टिक है ना वो गिर गई है तो स्टिक को जो है ना मैं यहाँ पर एडजस्ट कर देता हूँ अच्छे से।
तो अब देखें माशाल्लाह से कितना ज़्यादा जो है ना प्यारा लग रहा है माशाल्लाह से बॉक्स। और यहाँ पर ना अब इंशाल्लाह हमारे पास इनकी भी ब्रीड आएगी। बाकी आप सब दुआ कीजिएगा कि ये जो हमारे तोते हैं ये यहाँ पर सही ब्रीड कर, यहाँ पर भी रौनकें लग जाएँ। तो आज एक और यहाँ पर हमारा काम कंप्लीट हो चुका है और फाइनली हमने अपने होगरोमो को भी बॉक्स लगा दिया। अभी ये ना यहाँ पर थोड़ा बहुत डरे हुए हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना ये खुद ही सेट हो जाएंगे और अपने बॉक्स के अंदर जाना शुरू कर देंगे। ये जो फीमेल है ये थोड़ा थोड़ा मतलब मटकी के अंदर जाती है, तो ये इंशाल्लाह मटकी के अंदर ही अपना बनाएगी नेस्ट। और ये जो होगरोमो है ये इसी के अंदर ही इंशाल्लाह जाएंगे। तो बाकी दोस्तों ये आ गया हमारा रिंग नेक पैरेट। इसको मैं इतना ज़्यादा नहीं दिखाता हूँ क्योंकि यहाँ पर नज़र लग जाती है। उसके अलावा भी ना ये मतलब ना हमारे ये वाले बर्ड्स के साथ होता नहीं है, हमारे मतलब जो कमरा है ना उसके पास ही होता है। तो बाकी अभी फ़िलहाल जो है ना इसको हम यहाँ पे बाहर आज निकाल लेते हैं काफ़ी टाइम के बाद। इसकी ये जो चाबी है वो यहाँ पर है। ये भी ना आज हमारे साथ व्लॉग बनाएगा। तो अभी मैंने यहाँ पर ताला खोल लिया। अभी यहाँ पर इसका केज खोलते हैं और इसको बाहर निकालते हैं। इसके जो अंदर नाखून है ना वो थोड़े थोड़े से चुभते हैं मुझे, और ये देखें ये काटता भी है। तो यहाँ पर अभी इसको पहले बिठाते हैं। आज माशाल्लाह से देखें कितना ज़्यादा जो है ना ये प्यारा लग रहा है और माशाल्लाह से ये पूरा मेल बन चुका है। और अभी दोस्तों जो ये तोता है ना ये आपसे कुछ कहना चाहता है। जल्दी से अंश के 10,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करवा। तो ये कह रहा है कि जल्दी से मेरे 10,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करा, तो आप जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे एज सुन एज पॉसिबल 10,000 सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो जाए। अभी मैंने ना इसको यहाँ पर बिठा दिया क्योंकि उसके नाखून जो थे ना वो मुझे बहुत ज़्यादा चुभ रहे थे। तो यहाँ पर देखें माशाल्लाह से कितना ज़्यादा जो है प्यारा है, और देखें कितना पास इसके कैमरा ले आए हैं। खैर ये तो मतलब हमारा टेम ये डरता नहीं है और इसके पूरे पान है, तो डर भी जाएगा ना ये तो उड़ के कहीं नहीं जा सकता है। यहाँ पर सारा जो है ना वो बंद की किया हुआ है। और यहाँ पर ना हमारे बजीज ने शोर ही कर दिया। इसको यहाँ पर ना थोड़ा सा उड़ाते हैं। ये देखें आगे से कैसे काट रहे, बड़ी ज़ोर से काटता है यार ये ना, जब काटने पे है ना। तो ये देखें माशाल्लाह से कितनी इसकी फ्लाइंग है। और यहाँ पर हमारे तोते जो है ना उन्होंने डिस्टर्ब हो जाना है, तो भी बस हम जल्दी से इसको पकड़ लेते हैं। इस वजह से मैं इसको ना बाहर नहीं निकालता, इसके कर दूते हैं। तो भी बस जल्दी से हम इसको पकड़ लेते हैं और बंद ही कर देते हैं क्योंकि हमारे सारे तोते जो है ना वो फिर डर जाने। बाकी ये देखें इसका साइज कितना ज़्यादा बड़ा है, हमारे ये वाले तोतों की निस्बत कितना ज़्यादा जो है ना इसका साइज़ बड़ा है। बाकी इसको हम उड़ाते हैं। इसकी टेल वगैरह देखें काफ़ी लंबी इस दफ़ा निकली, नहीं तो पहले ना इसकी टेल इतनी लंबी नहीं थी। इस सीज़न जो इसने क्रूज़ किया ना इसकी टेल बहुत ज़्यादा लंबी निकली है और काफ़ी अच्छी भी निकली। और ये देखें लवबर्ड और रिंग नेक की यहाँ पे लड़ाई हो चुकी है बड़ी ख़तरनाक किस्म की। जो लवबर्ड का मेल है वो भी देखें कैसे गुस्से में बैठा हुआ। और टोटो को देखें यहाँ पर उसकी आंखें देखें कितनी ज़्यादा वाइट हो गई हैं गुस्से की वजह से ना। तो भी हम इनको बंद ही कर देते हैं, इससे पहले ये इसको ना काट ले या वो ना इसको काट दे। यहाँ पर ना इसका बुरा हाल ही हो चुका है। और ये देखें कैसे मैं इसको पकड़ा हुआ है और ये मतलब काट भी नहीं रहा है। तो ये माशाल्लाह टेम है लेकिन कभी कभी गुस्सा कर जाता है। बाकी अभी हम इसको ना केज के अंदर ही डाल देते हैं। इसने बहुत ज़्यादा मुझे जलील करवाया, कभी इधर जा रहा है कभी उधर जा रहा है, मतलब हाथ ही नहीं आ रहा था। तो बड़ी मुश्किल से ना ये नीचे आए तो मैंने इसको पकड़ लिए। बाकी अभी फ़िलहाल हम इसको बंद ही कर देते हैं। मैंने इस वजह से खोला क्योंकि इस बेचारे का भी दिल करता होगा बाहर घूमने फिरने का। बाकी यार आज के लोग को एंड करते हैं। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पर मौसम भी ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा हुआ है। तो मिलते हैं हम किसी और लोग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।